है कि शहद के अंदर ही आपने काली मिर्चें और थोड़ा सा मीठा सोडा, इसमें नमक नहीं डालना, मीठा सोडा डाल के रात को अगर बच्चे को बहुत खांसी है, आपको बहुत खांसी है कि जब सोते हैं तो उस वक्त खांसी को याद आता है कि मैंने तंग करना है, तो आप वो जिस तरह फिंगर के साथ चाटते नहीं है, इस तरह 2-3-4 बार चाट के आप लेट जाएं, इंशाल्लाह रात सुकून से निकलेगी, आपकी इरिटेशन ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि ये सारे वो टोटके हैं कि जो हम बच्चों पे अक्सर करते हैं, सिरप वगैरह